Hello viewers, Ravinder this side from Build Art Architect and Interior Designing Team हिसार। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। जैसे कि हमने बात करी थी कि हम आप लोगों के लिए एक सीरीज़ लेके आ रहे हैं जिसमें आप अपना घर बनाते टाइम किन किन चीज़ों से आपको अवेयर होना चाहिए, क्या क्या स्टेजेस आएंगी, कितने टाइप के मटेरियल्स होते हैं, उनके बारे में हम आपको डिटेल शेयर करेंगे। हमने आपको बताया था कि हम अपने दो प्रोजेक्ट्स को एज ए एग्जांपल आपके सामने रखेंगे। एक प्रोजेक्ट है रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट का और एक प्रोजेक्ट है कमर्शियल प्रोजेक्ट का। कमर्शियल प्रोजेक्ट के लिए पैरेलली हमारी अलग वीडियो चल रही है। सो ये वाली जो वीडियो है वो है रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट के लिए। एक प्रोजेक्ट है जो कि हिसार के सेक्टर 33 में लोकेटेड है। वो एक रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट है जिसमें आपके 2.5 फ्लोर्स बन रहे हैं। इस प्रोजेक्ट के अंदर क्लाइंट ने हमारे ऑफिस में आके अपनी रिक्वायरमेंट्स हमारे साथ शेयर की। अकॉर्डिंगली हमने उनका जो प्लान है, जो लेआउट जिसको बोलते हैं, वो हमने तैयार करा और उस प्लान लेआउट के बाद जो नेक्स्ट स्टेज आई वो आई आपकी स्ट्रक्चर की ड्राइंग्स की। जैसे स्ट्रक्चर की ड्राइंग्स कंप्लीट हुई, हमने वो ड्राइंग्स उनको सबमिट कर दी एंड इसकी जो कंस्ट्रक्शन का जो फेज है वो स्टार्ट होता है। जो हमारी कंस्ट्रक्शन टीम है, एग्जीक्यूशन टीम ने सबसे पहले उस जगह पे हमारे ये जो प्लॉट है ये एचएसपीपी के अंडर आता है। एचएसपीपी एक अथॉरिटी है जो हरियाणा के जो सेक्टर्स हैं उनको रेगुलेटरी करती है। एचएसपीपी में अप्लाई करने के बाद जो वहाँ से मैप की अप्रूवल आई, उसके बाद हमने एग्जीक्यूशन का फेज जब स्टार्ट किया तो सबसे पहले हमारे वहाँ पे जो जेई हैं उन्होंने साइट पे विजिट किया। उन्होंने हमारे प्लॉट की जो साइजेस हैं उस साइजेस के अकॉर्डिंग एग्जैक्ट मार्केशन दी कि ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये आपका एंड पॉइंट है। हमारा जो प्लॉट है उसके लेफ्ट में भी एक प्लॉट बना हुआ है कुछ डिस्टेंस के बाद, और एक राइट में भी ऑलरेडी एक प्लॉट बना हुआ है कुछ डिस्टेंस के बाद। राइट साइड में जो प्लॉट बना हुआ है उस तरफ भी दो और घर बनेंगे, फिर हमारा घर आता है। देन राइट साइड का जो है उस तरफ भी दो और प्लॉट बनेंगे, फिर हमारा घर आता है। जो स्पेस है वो इक्वली इक्वली डिवाइड कर लिया। एंड सेक्टर्स में क्या रहता है कि आपके जो वॉल हैं, जो एडजॉइनिंग वॉल्स हैं, जो पड़ोसी की तरफ आपकी लगती हैं, चाहे वो लेफ्ट के पड़ोसी या राइट के पड़ोसी की तरफ, वो वॉल्स जनरली कॉमन वॉल्स होती हैं। यानी कि 9 इंच की जो दीवार होती है उसमें से 4.5 इंच आपकी जगह में यूज होती है और 4.5 उनकी तरफ यूज होती है। तो यहाँ पे आपकी करेक्शन जो है, मेजरमेंट की करेक्शन जो है वो बहुत जरूरी है कि ऐसा ना हो कि आप किसी दूसरे जो आपके लेफ्ट साइड या राइट साइड में जो एडजॉइनिंग जो पड़ोसी होगा जो वो अपना घर बनाएगा, तो ऐसा ना हो कि 1 इंच या आधा इंच जगह हम उनकी तरफ चले। तो इस वजह से जो भी हमारे जेई हैं वो एग्जैक्ट आपको आके मार्किंग देंगे। वो मार्किंग हमारे प्लॉट के लिए है। उस प्लॉट की जो वो मार्किंग देके जाते हैं वो सेंटर पॉइंट देके जाते हैं। उस सेंटर पॉइंट से 4.5 इंच हम मतलब पड़ोसी की तरफ जाएंगे और 4.5 इंच ही अपनी तरफ आएंगे, क्योंकि जो कॉमन वॉल है उसका रूल रहता है सेक्टर्स में। तो जैसे मैं आपको बता रहा था कि ये जो प्रोजेक्ट है इसकी स्ट्रक्चर की ड्राइंग्स कंप्लीट होगी, एचएसपीपी से इसकी ड्राइंग्स की अप्रूवल आ गई और हमारी मार्केशन का काम कंप्लीट हो चुका है। मैं आपको ये पैरेलली फोटोज वीडियो के साथ साथ फोटोज में आपको दिखा देता हूँ। हमारी एक्सकवेशन के लिए जेसीबी लोकेशन पे आई और जो जेई साहब आए थे जब उन लोगों ने मार्केशन के लिए कुछ स्टील्स की रोड जमीन के अंदर लगवाई थी। वो स्टील की रोड्स के अकॉर्डिंग हमने उस एरिया की एक्सकवेशन कर दी लगभग 2.5 फीट के आसपास। जब हमने वहां पे देखा कि एक हार्ड स्ट्रेटा ऑफ सॉइल अवेलेबल है, उस जगह पे आके हमने उसको रोक दिया। अब जेसीबी से आपकी एक्सकवेशन हुई थी, तो एक्सकवेशन जो है वो स्मूथ नहीं होती है, उसमें अप एंड डाउन होते हैं, काफी लूज सॉइल रहती है। तो एक्सकवेशन होने के बाद नेक्स्ट डे हमने उसके अंदर क्या किया, वहां पे लेबर लगा के और उसकी ड्रेसिंग कर दी। ड्रेसिंग इज समथिंग की जिसके अंदर जो एक्सकवेशन के बाद आपकी लूज सॉइल है उसको वो लोग मैनुअली तसले और आपके कसी के थ्रू बाहर निकालते हैं। एक्सकवेशन एंड ड्रेसिंग ये चीजें कंप्लीट होने के बाद नेक्स्ट जो स्टेप आता है वो स्टेप आता है आपका वापसी का। जैसे ही हमारी एक्सकवेशन और ड्रेसिंग कंप्लीट होती है, अगेन हम फिर से जो साइजेस हैं वो साइजेस हम जो हमें साइजेस मिले थे जिस टाइम पे जैसा बता के गई थी कि लेफ्ट वाली वॉल से इतना डिस्टेंस है, राइट वाली वॉल से इतना डिस्टेंस है, वो साइजेस हम फिर से रीचेक करते हैं और उन साइजेस के अकॉर्डिंग हम अपने प्लॉट के लेफ्ट और राइट साइड की जो स्पेस है जहाँ पे हमें अभी फर्दर कंस्ट्रक्शन नहीं करनी, उस स्पेस के अंदर हम एक एक बुर्जी बना लेते हैं। वो बुर्जी में भी हो सकता है कि हमने इस वाले केस में वो बुर्जी अपने प्लॉट की जो दीवार है उस दीवार से 2.5 फीट दूर ली है। तो 2.5 फीट लेफ्ट साइड, 2.5 फीट राइट साइड, और वहां पे हमने आगे और पीछे और
राइट साइड भी आगे और पीछे, ऐसे करके चारों एजेस पे हमने वो बुर्जी बना ली। और उस बुर्जीज पे हमने एज टू एज आपके जो सूत है वो सूत बांध के मार्किंग कर लिए कि ये हमारी लेफ्ट साइड की आपकी एंड वॉल होगी, ये राइट साइड की एंड वॉल होगी, और यहाँ आपकी फ्रंट वॉल का एंड होगा और यहाँ पे बैक वॉल का एंड होगा। और जो ये मार्किंग है, इस मार्किंग में जो हमने स्पेस लिया 2.5 फीट का, वो हमने एडजस्ट कर लिया कि इस मार्किंग से 2.5 फीट आगे हमारी अगर हम चेक करेंगे तो जो हमारी मार्किंग है वो एग्जैक्ट है। तो जैसे कि हमने बताया कि हमने मार्किंग उसकी एग्जैक्ट कर ली। मार्किंग के बाद हमने जो आपकी कली होती है, उस कली से जहाँ जहाँ पे हमारा मैप में जो ड्राइंग्स में जो आपकी दीवारें दिखा रखी है, उन दीवारों की हमने मार्किंग की। उन मार्किंग होने के बाद हमने उस एरिया में आपकी जो बेड बनना है, वापसी का जो बेड बनता है 4 से 6 mm की थिकनेस का वापसी होता है आपका, जैसे बजरी होती है ना, उसमें 40 mm के साइज वाली जो मोटे वाली बजरी होती है, उस मोटी बजरी के साथ हमने सीमेंट और क्रेशर को मिक्स करके वो हमने इसके अंदर ले डाउन कर दी। आप देख पा रहे होगे वीडियो में कि हमने इसके अंदर वापसी डाली हुई है, और उस वापसी के बाद हम इसके ऊपर से अपनी जहाँ जहाँ पे पिलर्स होंगे पिलर्स की मार्किंग करेंगे, और जहाँ जहाँ पे हमारी ब्रिक वर्क आएंगी ब्रिक वर्क की मार्किंग करेंगे। सो आप देखें इसमें कि जैसे पिलर्स की मार्किंग हुई है, हमने उस एरिया में पिलर्स के लिए एक बेड बनाया है। उस बेड के हम चारों तरफ सेटरिंग कर देंगे और उसको हम फिल कर देंगे, उसकी कास्टिंग कर देंगे। तो जो पिलर्स है उनकी फाउंडेशन हमारी रेडी हो जाएगी। पिलर्स की फाउंडेशन रेडी होने के बाद जो जितने भी पिलर्स हैं उन पिलर्स के बीच में जो गैप बचता है, उस गैप की हम ब्रिक वर्क करके सेम लेवल तक हम अपनी हाइट ले आएंगे। सो सेम हाइट तक कंस्ट्रक्शन होने के बाद हम इसके ऊपर एक टाई बीम बांधेंगे। टाई बीम जो है वो टाई बीम आपकी ऐसे आप समझ सकते हैं कि इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि एक झाड़ू की जैसे स्टिक होती है अलग अलग स्टिक, वैसे अगर हमारे पिलर्स काम करते हैं तो उनको टाई करके उनको बांध के रखने के लिए हम टाई बीम का इस्तेमाल करते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि इसमें टाई बीम है, 1 फीट की हमने इसकी हाइट रखी है, 9 इंच बाई 1 फीट की है। इसके अंदर हमने 4 सरिया यूज किए हैं, 16 mm एंड 12 mm के, जो कि हमारे ड्राइंग्स में दिखाए गए थे। और ऐसे जो पिलर्स हैं, पिलर्स के अंदर भी एज पर ड्राइंग्स जो स्टील की डिटेल है वो हमने इसमें दी हुई है। और ऐसे ही स्टील में जब पिलर्स खड़े हुए थे स्टील के, उससे पहले हमारा बेड बना था, तो उसके भी एज पर ड्राइंग्स हमने बेड की जो सरिये की ड्राइंग्स है उसको देखते हुए हमने वो तैयार किया था आपका फुटिंग का जाल। फिर फुटिंग हमने उसके अंदर कास्टिंग कर दी। सो अभी हमारी जो स्टेज है वो स्टेज है कि आपकी फुटिंग कंप्लीट हो चुकी है। आपकी जो ब्रिक वर्क है, जिस हाइट तक जो आपका प्लिंथ लेवल है, जिस हाइट तक आपका रोड से अब वो रहता है प्लिंथ लेवल लगभग 1.5 से 2 फीट, जिस हाइट तक हमें घर की फर्श का लेवल रखना रहता है, उस हाइट तक हमने इसकी कंस्ट्रक्शन करके दीवारें उठा ली हैं और पिलर्स जो है वो उठा लिए हैं। अब कंस्ट्रक्शन के बाद हम इसमें क्या करेंगे, जो ब्रिक वर्क है उसको मैं कंस्ट्रक्शन बोल रहा हूँ, जो ब्रिक वर्क हमने किया है यहाँ तक, इसको करने के बाद अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेज है वो आता है आपका इसके अंदर टाई बीम का। टाई बीम के लिए आप देख पा रहे होंगे हमने सरिया बांध दिया है, और अभी हमारी टीम जो है वो इसके अंदर आपकी फर्दर सेटरिंग कर रही है, सेटरिंग की प्लेट्स लगा रही है चारों तरफ। वो सेटरिंग की प्लेट्स का काम कंप्लीट होते ही हम इसकी भी कास्टिंग कर देंगे। तो कास्टिंग होने के बाद हमारा जो रोड लेवल है उससे हम लगभग 2 फीट के आसपास ऊपर है, और वो हमारा जो एक प्लिंथ लेवल है जिसपे हमारा फर्श लगना है वो हमने अचीव कर लिया। ये अचीव करने के बाद जो नेक्स्ट जो स्टेज होगी वो हमारी डीपीसी की होगी। डीपीसी है डैम प्रूफिंग कोर्स। लेकिन उससे पहले टाई बीम लगने के बाद इसके अंदर हम सोइल फिलिंग करेंगे, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे हमने इसको एक्सकेवेट किया था तो रोड लेवल से हम काफी नीचे थे। अब रोड लेवल की अभी जो हाइट है कंस्ट्रक्शन की वो रोड लेवल से लगभग 2 फीट ऊपर है। तो हम इसको सेम लेवल पे करने के लिए इसके अंदर सोइल फिलिंग करेंगे, और इसकी हम आपको वीडियोस में आपको टाइम टू टाइम अपडेट देते रहेंगे कि हमारी सोइल फिलिंग हो गई है, हमारी ये टाई बीम की कास्टिंग हो गई है। तो आप कीप ट्यूनिंग, हम आपको इस वीडियोस के थ्रू जो जो कंस्ट्रक्शन की हर्डल्स आती हैं या जो जिस जिस स्टेज पे जिस जिस तरीके का काम आता है वो सब हमको शेयर करते रहेंगे। सो गाइस काइंडली कीप ट्यूनिंग, हम आपको इस चीज़ में आपकी पूरी पूरी मदद करके, चाहे वो मटेरियल के लिए हो, चाहे वो लेबर के लिए हो, या किस टाइम पे किस काम की स्टेज आती है वो हो, उन सब में हम आपकी मदद करते रहेंगे। सो थैंक यू, अपना प्यार बनाए रखें। थैंक यू।